डियर स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर मोहम्मद अबीन एक नए प्रोजेक्ट के साथ मेरे हाथ में है वैक्यूम क्लीनर। आपका फर्स्ट ईयर का 6 चैप्टर है फ्लूइड डायनामिक, उसी रूल पे ये काम कर रहा है। इनसाइड इसके ये पंखा जो है फ़ैन चलने से इनसाइड प्रेशर लो हो जाएगा, बाहर प्रेशर हाई रहेगा। और जैसे मैं इसको ऑन करूँगा, ये बैटरी इसके साथ लगी हुई है, तो ये देखें ये टुकड़े उठा रहा है, फोम वगैरह के टुकड़े जो है ये उठा रहा है। तो ये है वैक्यूम क्लीनर जो मेरे स्टूडेंट ने बनाया अपनी मदद, आप इसी लैब के अंदर। थैंक यू सो मच।